हेलो किसान साथियों, किसान एग्रीटेक इंडिया इस यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों देखते हैं उत्तर प्रदेश का मौसम पूर्वानुमान अगले 3 दिनों का 7, 8 और 9 अक्टूबर को। उत्तर प्रदेश के कुछ ऐसे जिले हैं जहां पर गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना है। दोस्तों विस्तार से सभी जिलों का मौसम पूर्वानुमान जान लेते हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन प्रेस करें नए वीडियो के अपडेट्स के लिए। तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं। दोस्तों लखनऊ में अगले 3 दिनों में लखनऊ, तिवारीगंज, बख्शी का तालाब, काकोरी गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना है। मोहन, उसर, बरौली, मोहनलालगंज, अमेठी नगरम यहाँ पर मध्यम से एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। लखनऊ से भी ज़्यादा बारिश रहेगी बाराबंकी में। बाराबंकी, मसौली, देवा, सियाली, रामनगर, जारवाल जबरदस्त भारी बारिश। रामनगर तथा जारवाल यहाँ पर बारिश ज़्यादा रहेगी। जैतपुर, रामसानी घाट, दरियाबाद, हैदरगढ़ इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश। और फतेहपुर, मोहम्मदाबाद, बांसुरा, फाकरपुर, जोधपुर, प्रायपुर इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना है। बहराइच में बारिश का प्रभाव थोड़ा ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। बहराइच, गिलोला, सोनवान, बलदानपुरवा, मातेर बाजार, बहरा, नानपारा, मिहिनपुरवा लगभग सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश होने की संभावना। अत्यधिक मूसलाधार बारिश भी देखने को मिल सकते हैं बहराइच के उत्तरी इलाकों में और श्रावस्ती के इलाकों में। भतपुरवा, भिनगा गरज चमक के साथ भारी बारिश। इकोना, श्रावस्ती के पूर्वी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश। पश्चिमी इलाकों में जबरदस्त भारी बारिश की संभावना है। बलरामपुर, तुलसीपुर, लेवा, उतरला इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना है। और गोंडा में खरगुपुर यहाँ पर बारिश ज़्यादा रहेगी। श्रीनगर, हेरा बाजार, अंधेरी, रानीजोट, वैजगंज, तारबगंज, पारसपुर, गोंडा इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना गोंडा में तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में है। और अयोध्या में नवाबगंज, अयोध्या, फैजाबाद मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश। बीकापुर, खजूरट मध्यम से भारी बारिश की संभावना है। रायबरेली में देखा है तो रायबरेली के इलाकों में ज़्यादातर मध्यम बारिश रहेगी। रायबरेली, महाराजगंज, जैत, सालवन, जगतपुर, ललमऊ, लालगंज, सारिनी इन सभी इलाकों में ज़्यादातर मध्यम बारिश। एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना रायबरेली में तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में है। रायबरेली से भी ज़्यादा बारिश रहेगी फतेहपुर के इलाकों में। फतेहपुर, मालवा, शाह गाजीपुर, लालू नगर इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश होने की संभावना फतेहपुर में तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में है। और तो दोस्तों चित्रकूट में देखा है तो ज़्यादातर मध्यम बारिश रहेगी। चित्रकूट धाम मध्यम बारिश की संभावना है। पहाड़ी, राजापुर गरज चमक के साथ भारी बारिश हो सकती है। कुरहैंड, अतरा, बुजुर्ग, नारायणी इन सभी इलाकों में मध्यम से भारी बारिश। नारायणी यहाँ पर मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। कौशंबी में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। मंझनपुर, भरवारी यहाँ पर मध्यम से एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। लालगोपालगंज, कुंदागुटनी मध्यम बारिश होने की संभावना है। प्रयागराज में अगले 3 दिनों में ज़्यादातर मध्यम बारिश रहेगी। खेलगांव, इलाहाबाद, जूसी, शासवन, पपामू, फूलपुर, शारोनी सभी इलाकों में ज़्यादातर मध्यम बारिश। एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है प्रयागराज में तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में। और प्रतापगढ़, भूपी, रानीगंज, जेठवाड़ा, लालगंज मध्यम बारिश की संभावना ज़्यादातर इलाकों में। कोहदूर यहाँ पर बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा। अमेठी, अतेहा, अंतु इन सभी इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। अमेठी के उत्तरी इलाके में बारिश ज़्यादा रहेगी। मुसाफिर खाना जबरदस्त भारी बारिश अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है यहाँ पर तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में 7, 8 और 9 अक्टूबर को। सुल्तानपुर, द्वारकेगंज, कुरेबर भारी बारिश की संभावना अगले 3 दिनों में है। और अंबेडकर नगर के इलाकों में दोस्तपुर, जलालपुर, मखदूम नगर, अंबेडकर नगर, अकबरपुर इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में है। टांडा, कलवरी, कासियापुर, सांबड़ा भारी बारिश देखने को मिल सकती है। बस्ती में बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा। बस्ती, वल्टेरगंज भारी बारिश की संभावना है। बस्ती से भी ज़्यादा बारिश रहेगी सिद्धार्थनगर के इलाकों में। इटवा, डुमरियागंज, बंसी, नौगढ़, सिद्धार्थनगर आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना। बारिश का प्रभाव ज़्यादा ही रहेगा। ब्रिजमांगंज, आनंद नगर भारी बारिश की संभावना है। महाराजगंज से सोबाबाद, धनी ब्लॉक, परतवाल, रामकोला इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश अगले 3 दिनों में 7, 8, 9 अक्टूबर को देखने को मिल सकती है यहाँ पर तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में। और तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं गोरखपुर के उत्तरी इलाकों में कैंपियरगंज, मेहंदवाल यहाँ पर बारिश ज़्यादा रहेगी। सजनवा, गोरखपुर मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। और संत कबीर नगर, खलीलाबाद, मगर, अलीनगर, उनावाल इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है। सिकारीगंज, गोला बाजार, छुलुपुर मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश। अतुलिया, राजे सुल्तानपुर, बेलारियागंज इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना है। आजमगढ़, मुबारकपुर भारी बारिश देखने को मिल सकती है। आजमगढ़ के उत्तरी इलाकों में बारिश ज़्यादा ही देखने को मिल सकती है। दक्षिणी इलाकों में मध्यम बारिश होने की संभावना है। और तो दोस्तों जैनपुर में ठिकमाबाद, सराई खौजा, जैनपुर इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना अगले 3 दिनों में यहाँ पर तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में देखने को मिल सकती है। और मछली शहर यहाँ पर मध्यम बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में है।
भदोही में रामपुर, सूर्यवान, भदोई, ज्ञानपुर, गोपीगंज, खमरिया, संत रविदास नगर के लगभग सभी इलाकों में ज़्यादातर मध्यम बारिश, एक दो स्थानों पर हो सकती है भारी बारिश, लेकिन ज़्यादातर इलाकों में मध्यम बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में है। मिर्जापुर में अगले 3 दिनों में मिर्जापुर, विंध्याचल, गयपुरा, मंदाहरा, लालगंज, पगर, कछवाई, इन सभी इलाकों में ज़्यादातर मध्यम बारिश, एक दो स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। और सोनभद्रा में अगले 3 दिनों में घोरवाल, रोबेस्टगंज, केवटा तथा ओबरा, दूधी, इन सभी इलाकों में अगले 3 दिनों में ज़्यादातर मध्यम बारिश होने की संभावना है। एक दो स्थानों पर हो सकती है भारी बारिश, ज़्यादातर मध्यम बारिश की संभावना है। वाराणसी में मध्यम बारिश रहेगी, उत्तरी इलाके में एक दो स्थानों पर हो सकती है भारी बारिश। सारनाथ, वाराणसी, रामनगर, कड़ीपुर, राजातालाब, अचितपुर, गंगपुर, इन सभी इलाकों में ज़्यादातर मध्यम बारिश, एक दो स्थानों पर भारी बारिश की संभावना। चंदौली में मध्यम बारिश की संभावना है। और गाजीपुर में देखा जाए तो गाजीपुर, मोहम्मदाबाद, बिरनौल, कासिमाबाद मध्यम से एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ भारी बारिश हो सकती है। गाजीपुर से थोड़ी ज़्यादा बारिश रहेगी। बलिया, सिमरी, बांजीह, फेपेना, नगरा, रासरा मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। ज़्यादातर इलाकों में बलिया में मध्यम बारिश की संभावना है। मऊ में मऊ, कोपागंज, घोसी, मधुबन मध्यम से एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ भारी बारिश। बरहज, सालेमपुर, कुखुंड, रुद्रपुर, देवरिया, इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में यहाँ पर तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में है। कुशीनगर में रामकोला, कुशीनगर, हत्ता, तारकुलवा, मुरेरा, फजीलनगर, इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना है। बारिश का प्रभाव कुशीनगर में अगले 3 दिनों में थोड़ा ज़्यादा ही देखने को मिल सकता है। जबरदस्त भारी बारिश की संभावना है। तो दोस्तों अगले 3 दिनों में सहारनपुर में बारिश की संभावना फिलहाल तो कम है, हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। ज़्यादातर इलाकों में मौसम शुष्क रहेगा, हल्की बूंदाबांदी की संभावना सहारनपुर में अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है। मुजफ्फरनगर, शामली में हल्की बारिश की संभावना है, लेकिन मुजफ्फरनगर के पूर्वी इलाके में मध्यम से एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। हल्की से मध्यम बारिश मुजफ्फरनगर के पश्चिमी इलाकों में तथा शामली के उत्तरी इलाके में हल्की से मध्यम बारिश। शामली के दक्षिणी इलाकों में बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा, मध्यम से एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। शामली के दक्षिणी इलाकों में बिजनौर में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना। बिजनौर, मांदवार, नगीना, नाथौर, शेरकोट, शिवाला, सासपुर, नूरपुर, चांदपुर आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश बिजनौर में तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में देखने को मिल सकती है। मेरठ के उत्तरी इलाके में मध्यम बारिश रहेगी, बाकी सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। मेरठ से भी ज्यादा बारिश रहेगी हापुड़ के इलाकों में, हापुड़, बाबूगढ़, पिको, आतोड़ी, इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश होने की संभावना हापुड़ में है। और बागपात के इलाके में ज्यादातर मध्यम बारिश, एक दो स्थानों पर हो सकती है भारी बारिश। बागपात, रासोई, केकरा मध्यम बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में है। लोनी, गाजियाबाद, सांतली, मोदीनगर मध्यम से एक दो स्थानों पर भारी बारिश। दिल्ली, नई दिल्ली में मध्यम बारिश रहेगी। नोएडा, बाजितपुर, ग्रेटर नोएडा, दादरी, सिकंदराबाद, गौतम बुद्ध नगर, फरीदाबाद, देरा, गुरुग्राम, इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ जगह पर गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना यहाँ पर देखने को मिल सकती है। बुलंदशहर में देखा है तो बुलंदशहर में गरज चमक के साथ भारी बारिश। गौतम बुद्ध नगर में भारी बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में है। यहाँ पर देख सकते हैं जहांगीराबाद, अनूपसर भारी बारिश की संभावना है। और संभल के इलाके में जबरदस्त भारी बारिश। पूर्वी इलाके में पिपली, बिलारी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। संभल, असमोली मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना अगले 3 दिनों में है। अमरोहा में बारिश जबरदस्त बढ़ रही है, अगले 3 दिनों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। अमरोहा के इलाके में अमरोहा, जोया, गुजरोला, राज तथा घोशीपुरा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में मध्यम से कुछ जगह पर भारी बारिश। मुरादाबाद में अगले 3 दिनों में मुंदा, पांडे, मुरादाबाद, पैक, बारा, उत्तरी इलाके में दिलारी, सासपुर, ठाकुरद्वारा, इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश की संभावना। मुरादाबाद में बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा। और दोस्तों जबरदस्त भारी बारिश रामपुर में भी देखने को मिल सकती है। मुरादाबाद से भी ज़्यादा बारिश रहेगी रामपुर के इलाके में। और पीलीभीत में देखा जाए तो जबरदस्त भारी बारिश अगले 3 दिनों में कुछ इलाकों में बादल फटने जैसी बारिश होने की संभावना भी ज़्यादातर है। पीलीभीत, नौरेसुनपुर, आमरिया, नवाबगंज, खमरिया, रामपुरनाथ, देवरिया, कालीनगर जबरदस्त भारी बारिश अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है पीलीभीत में तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में। बरेली, सांपत, फरीदपुर, भामोरा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश। बदायूं में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना। बदायूं के पूर्वी इलाके में बारिश ज़्यादा ही देखने को मिल सकती है। और कासगंज में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश। कासगंज, याकुतगंज, सारोन, मारथारा, आमापुर, इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश देखने को मिल सकती है कासगंज में तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में। हथरस, सासनी, ईगलास मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना अगले 3 दिनों में 7, 8 और 9 अक्टूबर को होने की संभावना है। अलीगढ़, गोंडा, कहप्रकांड, घापन, विलेज, इन सभी इलाकों में भारी बारिश की संभावना अगले 3 दिनों में है। मथुरा में अगले 3 दिनों में देखा जाए तो मथुरा, राया, वृंदावन, छावता, गोवर्धन, डीग, संघ, छाता, नंदगांव, कमान, इन सभी इलाकों में भारी बारिश होने की संभावना है। मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। और आगरा में अगले 3 दिनों में आगरा, नाडूरन, कटा, किरोली, फतेहपुर सिकरी, कारगिल विलेज भारी बारिश की संभावना है। फिरोजाबाद में बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा पूर्वी इलाके में। शुखाबाद, फिरोजाबाद भारी बारिश की संभावना है। फतेहाबाद, शमशाबाद मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। एटा में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना है। बारिश का प्रभाव एटा में ज़्यादा रहेगा। एटा, मारथरा, सिद्धापुरा, धुमरी तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। और मैनपुरी में गरज चमक के साथ भारी बारिश भोनगांव, बेवर, मैनपुरी यहाँ पर देखने को मिल सकती है।
फर्रुखाबाद में जबरदस्त मूसलाधार बारिश की संभावना। बारिश का प्रभाव फर्रुखाबाद में ज़्यादा ही देखने को मिल सकता है। कायमगंज, नवाबगंज, मोहम्मदाबाद, कमालगंज, हरपुर, आलागंज, इन सभी इलाकों में जबरदस्त भारी बारिश अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है। बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा। शाहबाद, शाहजहाँपुर गरज चमक के साथ अत्यधिक मूसलाधार बारिश की संभावना है। लखीमपुर खीरी में यहाँ पर भी गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना। लखीमपुर खीरी, तातरपुर, संसारपुर, अलीगंज इन सभी इलाकों में देखने को मिल सकती है। कास्तावल, हरगांव भारी बारिश की संभावना है। सीतापुर में माहौली, सीतापुर, लहरपुर गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश। मिश्री, बिस्वान, सिदोली, मोहम्मदाबाद इन सभी इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में सीतापुर में तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में देखने को मिल सकती है। यहाँ पर तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में हरदोई में भारी बारिश की संभावना लगभग सभी इलाकों में। हरदोई, भरली, गोपामऊ लगभग सभी इलाकों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। और कन्नौज में देखा जाए तो यहाँ पर भी गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश होने की संभावना कन्नौज में तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में देखने को मिल सकती है। कन्नौज के उत्तरी इलाकों में बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा। बाकी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। तिवारीगंज मध्यम बारिश होने की संभावना है। और इटावा में अगले 3 दिनों में जसवंत नगर, बारलोकपुर, बारथाना, बकेवर मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है अगले 3 दिनों में। औरैया यहाँ पर भी मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। निरंजन नगर, सरैया, जितमल, शेरगढ़, कुथोड़, औरैया तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में मध्यम से कुछ जगह पर गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना है। जालौन में अगले 3 दिनों में देखा जाए तो जालौन, बांगरा, हदरुक, कुसमारा, सिहारी इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना है। औराई यहाँ पर भी मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। झांसी में झांसी, बारगांव, उन्नाव, बालाजी, चिरगांव और शनिवारी, पितौरा इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। बारिश का प्रभाव ज़्यादा रहेगा। ललितपुर में ज़्यादातर मध्यम बारिश, एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी हो सकती है। चंदेरी, केलवारा, ललितपुर, बंसीबार, खिलगांव, टिकमगढ़, मोहरोनी मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में है। महोबा के इलाके में अगले 3 दिनों में देखा जाए तो महोबा, कुलपहाड़, श्रीनगर में पिपरामा मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश। चारखारी यहाँ पर भी मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है। बांदा में ज़्यादातर मध्यम बारिश रहेगी, एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। बांदा, कुरहैन, अतरा बुजुर्ग तथा पापरेंदा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में। हमीरपुर में अगले 3 दिनों में देखा जाए तो हमीरपुर, अमोली, जहानाबाद, कुरारा इन सभी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। हमीरपुर के उत्तरी इलाकों में बारिश का प्रभाव ज़्यादा देखने को मिल सकता है। कानपुर में गरज चमक के साथ भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। कानपुर, शुक्लागंज, जजमऊ, सचेंदी तथा आसपास के नजदीकी इलाकों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ भारी बारिश होने की संभावना यहाँ पर तथा आसपास के नजदीकी सभी इलाकों में है। कानपुर देहात में देखा है तो रूरा, कानपुर देहात, देरापुर, सिकंदरा, राजपुर इन सभी इलाकों में अगले 3 दिनों में मध्यम से कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है। उन्नाव में देखा है तो यहाँ पर भी गरज चमक के साथ जबरदस्त भारी बारिश होने की संभावना अगले 3 दिनों में देखने को मिल सकती है 7, 8 और 9 अक्टूबर को। तो दोस्तों, गलती से यदि आपका जिला छूट गया तो कमेंट में हमें जरूर बताना, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए किसान एग्रीटेक इंडिया इस यूट्यूब चैनल को। वीडियो देखने के लिए आप सबका शुक्रिया दोस्तों।